चैनल। तो बहुत दिनों के बाद फिर से मुलाकात हो चुका है ब्लॉग पे, क्योंकि मैंने बहुत दिनों से ब्लॉग भी नहीं डाला, कुछ नहीं हुआ क्योंकि बहुत टेंशन था। एग्ज़ाम भी नहीं हुआ और हो रहा था, लेकिन हो गया। करीब सबका फाइनल भी ख़त्म हो चुका है, लेकिन हमारा अभी जस्ट ख़त्म हो चुका है सीजनल, और फाइनल तो जनवरी में होगा, जनवरी से फरवरी तक। तो क्या ही बोलूँ। तो एग्ज़ाम का सीन सब कुछ ख़त्म, एग्ज़ाम तो ख़त्म। तो अभी ये सीन है कि हम आज एक पीसी बिल्ड करने वाले हैं करीब 50K के अंदर, मतलब 50,000 के अंदर एक पीसी बिल्ड होगा, जो कि मेरा नहीं है, तो मोबिनुल का है। तो देखते हैं क्या कुछ होता है, क्या कुछ बजट निकलता है उसमें, क्या कुछ ग्राफिक्स कार्ड कुछ सब देख लेंगे 50K के अंदर। तो अभी मोबिनुल आने वाला है हमारे घर पे, करीब 2 बजे को आएगा अभी। लेकिन एक सेकेंड, तुम लोगों ने ना अभी तक सब्सक्राइब तो नहीं किया ना, तो जल्दी सब्सक्राइब कर लो गाइस, दिल से बुरा लगता है कोई भी सब्सक्राइब भी नहीं करता। तो सब्सक्राइब कर लो। अगर मेरे चैनल पे कोई नया है तो वो भी सब्सक्राइब कर लो गाइस, क्योंकि नया ब्लॉग आता रहेगा, तो इसीलिए सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस देखो, आते ही ये सब शुरू हो गया। उसने बोला था कि ना 2 बजे आएगा वो, लेकिन अभी 3:30 हो चुका है, लेकिन अभी जस्ट आ चुका है। और अभी हम निकलेंगे दुकान पे, तो दुकान पे जाके क्या कुछ फाइनल होता है देखते हैं। तो आज तो नहीं लेंगे, लेकिन सब बातें करेंगे, क्या क्या चाहिए क्या क्या नहीं चाहिए, तो मंडे को लेंगे। तो चलो दुकान पे मिलते हैं। तो गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं यहाँ पे दुकान में। तो अभी सब चेक हो रहा है गाइस। तो गाइस ये हमारा पीसी का कंपोनेंट है, कीबोर्ड एंड अभी पूरा बजट फिक्स हो चुका है। करीब 40K में हमारा बजट पूरा फिक्स हो चुका है। तो डिलीवरी लेके हम मंडे पे, तो गाइस वेट करना पड़ेगा मंडे के लिए। तो अभी ये चेक कर लो। तो गाइस अभी हमारा ये वाला टीवी हो चुका है, सीपीयू हो चुका है, सब कुछ हो चुका है, हेलमेट भी हो चुका है, हम भी रेडी हो चुके हैं पार्टी खाने के लिए, है ना। हमारा पीसी हो चुका है। हम मंडे को डिलीवरी लेंगे। तो वेट फॉर इट, वीडियो को कंटिन्यू वॉच करते रहिए गाइस। ये देखिए। तो अभी जस्ट पूरा काम खत्म करके हम लोग घर पहुंच चुके हैं। वो भी घर चला गया, मोबिनुल और राजकमल। तो अभी मैं भी पहुंच चुका हूँ घर। पूरा 40,000 का चुना लग गया। क्या ही बोलो, सुना तो नहीं बोलूँगा क्योंकि प्रोडक्ट हमारे पास आ जाएगा। हाँ ठीक है। तो हमें पहले दिखा था एक मॉनिटर 20 इंच का, तो चलो बहुत छोटा है, इसलिए हमने डिसाइड किया हाँ टीवी ही ले लेते हैं। 32 इंच का टीवी कंफर्म हो चुका है। 14K, हाँ 16,000 रुपये पे टीवी हो चुका है हमारा रेडी। नहीं लेंगे मंडे को, सरप्राइज भी है मेरे। मंडे को पता चलेगा आप लोगों को कि क्या सरप्राइज था। तो लोग आपको अच्छा लगा तो कमेंट कर देना कि भाई अच्छा लगा तो अगर मेरे चैनल पे कोई नहीं है तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ब्लॉग आता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे, तब तक चलते हैं, चलो।